दोस्तों क्या आपके भी मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, आपके मोबाइल में आवाज़ का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। और जो आपका जो भी आवाज़ बहुत कम आ रहा है या आवाज़ आ ही नहीं रहा है तो उसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपको 2-3 तरीके बताऊँगा कि आप लोग कैसे अपना वॉइस को सही कर सकते हो। बस आप लोग वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में जो यहाँ पर होता है, जो ऊपर से आप लोग डेटा वगैरह सब कुछ खोलते हैं, वहाँ का आपको ऑन कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले ये चेक करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन होता है डू नॉट डिस्टर्ब मोड। ये अगर आपका ऑन होगा तो आपका कॉल वगैरह में बहुत सारा दिक्कत आएगा, बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा वॉइस में। तो आपको ये क्या करना है, इसको जो है सिंपल सा ऑफ कर देना। अगर आपका ऑन है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद ऊपर में कॉर्नर पर देखिए सेटिंग का ऑप्शन आएगा, या आपके मोबाइल में कहीं पर भी सेटिंग का ऑप्शन होता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब दोस्तों आप लोग इस पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे आना है और यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड का। अगर आपको यहाँ पर साउंड का ऑप्शन नहीं मिलता है तो ऊपर में आप लोग सर्च बार पर भी टाइप कर सकते हो साउंड एंड वाइब्रेशन। आप लोग सर्च करोगे आपको मिल जाएगा, या आप लोग केवल साउंड यहाँ पर लिख दोगे। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने सिंपल सा साउंड लिख दिया है और अभी देखिएगा यहाँ पर साउंड आ जाएगा। ये देखिए मैंने साउंड लिख दिया और यहाँ पर ऊपर में ही ऑप्शन आ जाएगा। आपको सिंपल सा साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप लोग इस पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर देखिए मेरे में जो मीडिया है वॉल्यूम ये भी ऑन है, और कॉल वॉल्यूम है ये भी ऑन है, और यहाँ पर देखिए रिंग एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम ये भी ऑन है, और यहाँ पर अलार्म भी मेरे में ऑन है। तो आपको ये देख लेना कि आपका सारा कुछ यहाँ पर ऑन है या फिर नहीं। और यहाँ पर देखिए आपको यहाँ से भी एक बार चेक कर लेना है डू नॉट डिस्टर्ब मोड जो है आपका ऑफ है या फिर नहीं। और ये सब तो आपका रिंगटोन वगैरह हो गया जो आप लोग सेट करते हो, और मीडिया शो प्लेयर यहाँ पर आप लोग सब कुछ देख सकते हो। और थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर देखिए शॉर्टकट प्रिवेंट रिंगटोन यहाँ पर देखिए ऑन है। इसको अगर आप लोग चाहो तो ऑफ कर सकते हो, या यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं, ऑन भी होगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं, आपका सब कुछ यहाँ पर चलेगा। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर है डायल पैड टून्स। तो ये तो आपका जो आप लोग टून वगैरह डायल करते हो नंबर वहाँ पर आएगा, इससे कोई भी आपका लेना देना नहीं है। अब यहाँ पर आपने ये सारा सेटिंग कर लिया है। अब उसके बाद आपको अपने फ़ोन को क्या करना है, एक बार अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर देना है। आप लोग इसे अपना फ़ोन यहाँ पर रिस्टार्ट करोगे या स्विच ऑफ कर दोगे तो उसके बाद आपका यहाँ पर जो वॉइस होता है बहुत ही अच्छा आने लगेगा। अगर नहीं आ रहा है तो वो आपका सही हो जाएगा। अगर आपने जो है कोई सेटिंग से गड़बड़ी की होगी तो अगर आपके मोबाइल में कोई दिक्कत है या कोई प्रॉब्लम है आपके मोबाइल में ही, तो आपको शॉप पर जाना है और अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कराना। वहां पर आपका 100% सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।